नंबर 1, हफ्ते में एक बड़ी इलायची खाने से कभी खांसी की बीमारी नहीं होगी। नंबर 2, अनार के छिलके का थोड़ा सा टुकड़ा चबाने से पुरानी खांसी जड़ से खत्म हो जाती है। नंबर 3, घर के कोनों में तेज पत्ता रखने से चूहे नहीं आते हैं। नंबर 4, पपीता खाने से शरीर की सारी गंदगी खत्म हो जाती है। नंबर 5, पुदीने का पानी पीने से सांस फूलने की बीमारी ठीक होती है। नंबर 6, मैगी का सेवन करने से याददाश्त कमजोर होती है। नंबर 7, मिर्च के अचार में थोड़ा सा हींग डालने से अचार लंबे समय तक खराब नहीं होगा। नंबर 8, सेब का जूस पीने से लीवर साफ और स्वस्थ रहता है। नंबर 9, रोजाना भोजन के बाद केला खाने से शारीरिक दुबलापन दूर होता है। नंबर 10, गुड़ खाने से भूख खुलकर लगती है और पाचन शक्ति मजबूत होती है।